हर बार जिथे जावा नाल बड़ा भाई हर बार याद। वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। सो गाइस हम जा रहे हैं आज पापा का फंक्शन है एक केमिकल कंपनी का। देखो हम पूरा रेडी हो चुके हैं, दिखाता हूँ अच्छे से पूरा। तो भाई रेडी हो रहा है, मम्मा अपने जाना ना, हमें जाना, खा के जाना, अब जाओ। ठीक है, बाद में जाएंगी, भाई अभी तैयार हो रहा है। सो गाइस हमने बोला था आपको जाने के लिए फंक्शन में, ये कैंसिल हो चुका है। हम जा रहे हैं आंटी घर, फिर आंटी घर ही चलते हैं। सो गाइस हम आंटी घर पे आए हुए हैं, देख सकते हो आंटी मूली छिल रही है और बाकी सब्जी बनाया इसका, मशरूम और पनीर का, इधर भी आलू और सब्जी बना हुआ है, बाकी प्लेटिंग हो रहा है, क्या बोलते चटनी, बाकी इसमें पकौड़े बने गए, बाकी सब बैठे हुए हैं इधर। सो भाई देख सकते हो इतने सारा वैरायटी का खाना आ चुका है। राजमा खिलाया पर बढ़िया कड़ी भी है। राजमा, अच्छा ये राजमा, हाँ राजमा फली बा, कहाँ पे राजमा, ये वाली दूसरा फली हो, कौन सा राजमा। सो गाइस शाम हो चुका है, जैसे तो पकोड़े बन चुके हैं, ये पकोड़ा थोड़ा देख लो, ये चावल का बना हुआ है कि आटे का, इसलिए थोड़ा सा दिख रहा है। ये चाय आ चुका है, मम्मी बैठी है, दीदी बैठी है, मुँह छुपा रही है, मार दिया मुँह पे इसके से। तो ये आंटी है, ये मासी है, ये मासी लड़की, दोनों से छुपा रहे थे, कोई दोनों मारा हुआ है। मेरा एक ही नंबर है, वो 809 जो व्हाट्सएप चलता है। हाँ मैं मिलता हूँ आपके, हाँ मैं बस 15-20 मिनट में पहुंचने वाला हूँ। ऐसे हमने सोचा सैंडविच रहने देते हैं, सिंपल ही खा लेते हैं, देखो टाइम वेस्ट कर, मैं ब्रेड गर्म कर दिया और ये देखते हो सब्जी आप पता ही है, तो खाते हैं इसको। गाइस देख सकते हो पापा लेके आए हैं सैंडविच और इसको देखते थे, मैं भी लग गया आज, देख सकते हो मैच देख रहे हैं, RCB बस चेन्नई का, बाकी बैठे हुए हैं, पापा बैठे हुए हैं, तो खाते हैं, इंजॉय भी करते हैं। देख सकते हो घर पे बन रहा है आलू चप, देख सकते हो सारा रेडी है, ये भी रेडी है, ये बन रहा है, कल मम्मी चलेगी फिर खाएंगे, आपको दिखाएंगे। भाई आ चुका है हमारा आलू चप, देख सकते हो इधर ही पापा के लिए, भाई भी खा रहा है, पापा खा लो, बस पापा वाला गर्म है, इसलिए मैं कोई नहीं मैं भी खाऊंगा गरम गरम, पापा गर्म गर्म नहीं खाएंगे, पापा ब्रो देख रहे हैं, हम भी खाते हैं इसको। मुंडे हाई हर बार जिथे जावा नाल बड़ा भाई हर बार याद नो किथे तक मार।